मैं जेम्स वॉट हूं और मैंने देखा कि इंसान अपनी ही ताकत का कैदी था। और मैंने सोचा, क्या भाप सिर्फ पानी से ज्यादा हो सकती है? क्या ये ताकत बन सकती है? मैंने दिन रात टेस्ट किए, मुझे नाकामी का सामना करना पड़ा, लेकिन मैंने कभी हिम्मत नहीं हारी। और फिर भाप ने लोहे को चलाया, पहिए घुमाए और दुनिया का पहला इंजन धड़कने लगा। ये वो लम्हा था जब बनिए नौए इंसान ने रफ्तार पर कब्जा कर लिया था और मैंने दुनिया को भाप के इंजन की ताकत दी।